मेरे दोस्तों, ये पैसे की खनक है और पैसे की खनक तभी अच्छी रह सकती है जब पैसे का महत्व को कोई जानता हो। और मैं आप लोगों के दिमाग में यही सोच डालूँगा कि आप हमेशा पैसे की खनखनाहट को आप सुबह उठकर और शाम उठकर रोज़ाना उठने के बाद एक बार खनकाए, तब आपका समय और आपका सोच पैसे की सही दिशा की ओर चलेगी। आपका काम दाम भी सही होगा तो आपका पैसा भी सही चलेगा, और आपका काम धाम गलत होगा तो आपका पैसा आपसे दूर रहेगी। इसीलिए हमेशा आप पैसे की खनक को जाने, और मेरे लिए एक बार सुबह उठते ही और रात को सोते समय एक बार पैसे की खनखनाहट को ज़रूर एक बार बजा कर देखें, क्योंकि राणा की हर सिद्धांत और सोच सही दिशा की ओर रहती है। और एक बार बुद्ध का नाम लेकर बुद्धम शरणम गच्छामि, एक बार जीसस क्राइस्ट का नाम लेकर, और एक बार अल्लाहू अकबर बोलकर आप पैसे की खनखनाहट को खनका कर देखें रोज़ाना सुबह उठते ही और शाम को, तो आपका समय सही दिशा की ओर जाएगी। बल्कि आपका सुबह का काम सही होना चाहिए मेरे दोस्तों, चाहे कैसा भी पैसा हो, चाहे हमारे देश का क्यों ना रहे या पूरे विश्व का पैसा रहे, चाहे अमेरिका, चाइना, जापान, रसिया, ईरान, अरब कंट्री, हर जहाँ भी, जापान, जहाँ भी मेरा पैसे की खनखनाहट जाती होगी, आप इस पैसे की खनखनाहट को कई बार सुबह उठते ही कम से कम 5 मिनट और रात को सोते समय 5 मिनट इस पैसे की खनखनाहट का यूज करें, तभी आपका समय सही तरीके से चलेगी मेरे दोस्तों। और पैसे का महत्व को भी आप लोग जानें कि पैसा हमेशा खून पसीने से ही कमा कर लाया जाता है, दिमाग से लाया जाता है, किसानी करके भी लाया जाता है, हर अच्छे चीज़ करके लाया जाता है पैसा को। मेरे दोस्तों, आपने मेरे इस पैसे की खनखनाहट को हमेशा सुबह और शाम यूज करिएगा और खनका कर देखिएगा पैसा को, तभी आपका समय सही तरीके से चलेगा। नमो बुद्धाय, जय मसीह, अल्लाहू अकबर, धन्यवाद। और मेरा वीडियो को जहाँ भी हो वहाँ शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और सब्सक्राइब मुझको ज़रूर ही करिएगा। धन्यवाद, क्योंकि सही पैसा हमेशा आपके परिवार के लिए सही समृद्धि ला सकती है। धन्यवाद।